लवली पीपल, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप दैट एवरीबॉडी इज डूइंग ग्रेट। सो वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। सो आज की वीडियो होने वाली है एक न्यूली परचेज्ड बैग की अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू वीडियो। ऑब्वियसली आप टाइटल देखकर तो समझ ही गए होंगे। सो अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं, माय नेम इज ज्योति मेहरा एंड वेलकम टू माय चैनल ब्राउन गर्ल ब्लॉग्स। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेक श्योर टू हिट दैट सब्सक्राइब बटन and also press that bell icon so that you can get notifications of all my latest updates. तो ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए लेट्स गेट इनटू द वीडियो। You might have seen a lot of YouTubers buying and reviewing products from this website Shein, but I have never purchased anything from this website Shein, so this is my first time I have ordered something from this website. So I thought why not to make a video on this and share my reviews and my experience about this website with you all guys. So I bought a bag, sling bag, जो आज मैं इस वीडियो में अनबॉक्सिंग करने वाली हूँ एंड आप लोगों के साथ इसके रिव्यूज़ जो हैं वो शेयर करने वाली हूँ। तो सबसे पहले मैं बात करती हूँ इसकी डिलीवरी की। मैंने इस बैग को ऑर्डर किया था फ्राइडे को। फ्राइडे 1 मिनट, लेट मी जस्ट चेक द डेट। फ्राइडे वॉज 1st ऑफ नवंबर। ओके, सो 1st ऑफ नवंबर को मैंने ये बैग जो है ऑर्डर किया था एंड आई एम रियली वेरी मच इम्प्रेस्ड विद द डिलीवरी। इट वॉज सो फास्ट डिलीवरी, इतनी फास्ट डिलीवरी थी कि सिर्फ और सिर्फ 3 दिन में ही, तीसरे ही दिन मुझे ये बैग रिसीव हो गया। तो 4th ऑफ दिस मंथ, 4th ऑफ नवंबर को, मंडे को, दिस मंडे मुझे ये बैग बहुत ही अच्छी कंडीशन में रिसीव हुआ। तो डिलीवरी के लिए 10 on 10। सो अब बात करते हैं इसकी पैकेजिंग की। मुझे ये बैग कुछ इस तरह से इस पैकेट में मिला था और ये आवाज़ मुझे बहुत इरिटेट करती है, आपको भी करती होगी आई एम श्योर। जल्दी से इसे हम अनबॉक्स करते हैं। तो ये मैंने पहले ही अनबॉक्स कर लिया है, मैंने पहले ही ओपन कर चुकी हूँ इसे। अब मैं जल्दी से इस पैकेट को निकालती हूँ। ये इस तरह के एक पैकेट में है। वो फर्स्ट पैकेट था, देन सेकंड पैकेट है, ये इसके अंदर बैग है। देन अब मैं इसे भी ओपन कर लेती हूँ। देन ये एक और पैकेट के अंदर बहुत सेफली, बहुत अच्छे से इन्होंने रखा हुआ है ताकि बैग को कोई भी डैमेज ना हो। तो इसे भी हम निकाल लेते हैं। सो दिस इज द बैग विच आई गॉट इट फ्रॉम Shein. दिस इज हाउ इट लुक्स। She anticipates a sight set on her prey, like stars in the darkest night. Crystal lights fascinate. If you wanna stay alive, if you don't... So इसका जो मटेरियल है वो लेदर में है। सो जैसा कि आप देख सकते हैं ये एक स्लिंग बैग है। मैंने ब्लैक कलर में लिया बिकॉज जो ब्लैक कलर है वो आपकी किसी भी ड्रेसेस के साथ जा सकता है, बहुत इजीली जाएगा। एंड इसका ये जो क्विंटेड पैटर्न है ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा। ये काफ़ी क्लासी सा लुक दे रहा है इस पूरे होल बैग को। पीछे इस बैग में कोई भी जिपर, कोई भी पॉकेट, एक्स्ट्रा पॉकेट नहीं दी है। ये पूरा ही ऐसे क्विंटेड पैटर्न में है फ्रॉम फ्रंट एज वेल एज फ्रॉम द बैक। तो ये जो लॉक है ये ट्विस्ट लॉक है। इसे ऐसे करके आप ट्विस्ट करेंगे तो ये ओपन हो जाएगा। एंड दिस इज हाउ इट लुक्स लाइक फ्रॉम इनसाइड। इसके जो चेन है वो काफ़ी ज़्यादा लंबी है। आई मीन ना ज़्यादा लंबी है ना ज़्यादा छोटी है, काफ़ी सही है। एंड इसकी जो चेन है ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी की है, बहुत अच्छी है। ये गोल्ड, ये एक ब्लैक कलर के पैटर्न के साथ ये गोल्ड चेन दी हुई है जो कि मुझे काफ़ी अच्छी लगी। तो अब हम इसे अंदर से देखते हैं कि अंदर से ये कैसा है। पीछे तो इसके कोई जिपर नहीं थी, अंदर यहाँ पर एक जिपर दी गई है जिसे हम ओपन कर लेते हैं। एंड अंदर से हम इसका जो सारा कचरा है वो भी निकाल के फेंक देते हैं। मैंने अभी तक नहीं निकाला। सो दिस इज हाउ इट लुक्स लाइक फ्रॉम इनसाइड। इसमें सिर्फ एक ही कंपार्टमेंट है अंदर गाइस, एंड इसमें कोई एक्स्ट्रा अंदर भी जिपर नहीं है। जिपर है, यही जिपर है, इसके अलावा इसके अंदर कोई भी जिपर नहीं है, जिससे मैं काफ़ी हाईली डिसअपॉइंटेड हूँ। बट वैसे ओवरऑल ये बैग काफ़ी अच्छा है। अगर एक जिपर होती है समथिंग एक्स्ट्रा रखने के लिए तो काफ़ी अच्छा होता है। अब जो इसका साइज़ है इस बैग का वो एक नॉर्मल स्लिंग बैग के जितना ही है। आप इसके अंदर इजीली थोड़ा बहुत मेकअप का सामान, अपना मोबाइल और कोई भी छोटी मोटी चीज़ें आप इजीली कैरी कर सकते हैं। और एक और छोटा सा वॉलेट भी इसके अंदर आ जाएगा।
तो मुझे तो ये बैग काफ़ी अच्छा लगा। आई गॉट दिस बैग फॉर ₹932 इन सेल एंड मुझे कुछ ₹100 और ₹120 डिलीवरी चार्जेस भी देने पड़े, विच आई डोंट एग्जैक्टली रिमेंबर व्हाट वाज द चार्जेस, बट द प्राइस ऑफ दिस बैग वाज ₹932 और अभी भी इस बैग का सेम ही प्राइस चल रहा है शीइन की वेबसाइट पे। मैंने आज ही चेक किया था। सो इफ़ यू लाइक दिस बैग, आप भी जाकर उनकी वेबसाइट पे परचेज कर सकते हैं। तो आई एम नॉट गोइंग टू रिटर्न इट, मुझे ये बैग काफ़ी अच्छा लगा। सो अब मैं इसको कैरी करके दिखाती हूँ कि ये कैसा लगेगा। Eyes glow like two fires, movement so graceful. Wildcat in the jungle with dangerous claws. Movement she anticipates, a sight is set on her prey. Like stars in the darkest night, crystallize, fascinate. If you wanna stay alive, if you don't wanna be her prey, don't stand in her way. Run, run, run away. Crystallize, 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 watching her prey. Crystallize, crystallize. So guys, that's it for today's video. I really hope you enjoy watching this video. If you do so, then please subscribe to my channel. And if you like this video, then give this video a big thumbs up. And also don't forget to hit that bell icon so that you can get notifications of all my latest updates. I will see you in my next video. Bye.